खोला भी नहीं है। अगर आपके पास सही नॉलेज है तो कई चीजें तो आप ऐसे ही बना जाओगे। ये फ़ोन है आईफोन XR, इसके अंदर प्रॉब्लम है डेड कंडीशन में। तो ये डेड कंडीशन में तो है, मगर ये जिस कस्टमर का ये फ़ोन है तो उन्होंने पहले किसी शॉप पर भी दिखाया है, ये शॉप का भी रिटर्न है, डेड तो हुआ ही हुआ, शॉप का भी ये रिटर्न हो गया है। तो इसको किस तरह से हम रिपेयर कर पाएंगे, किस तरह से ये होने वाला है। बिफोर पावर शॉट है, हैं? क्या करना होगा? ये एक्सेस मैक्स है, 3 लाइनें चेक करनी होंगी। गाइज मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, ये जो सर ने किया है यहाँ पर, ये शॉर्ट किलर की मदद से इसको रिपेयर करने की कोशिश करी गई है। क्या ये रिपेयर हो पाता है या नहीं हो पाता, चलिए आप वीडियो पर बने रहें, आगे मैं दिखाता हूँ। डाल सर के लिए